हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम अपने मोबाइल में कैसे रिंगटोन ठीक करें। जी हाँ दोस्तों, यानी यदि आपके मोबाइल में रिंगटोन किसी का फ़ोन आता है तो आपके में वह रिंगटोन बजती नहीं है, तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं कि आपके वह मोबाइल में रिंगटोन यानी साउंड से सुनाई दे, यानी आवाज़ थोड़ी तेज़ रहे, तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। आज के वीडियो मैं पूरी जानकारी बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इसके लिए हमें करना क्या है, अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों हमारे सामने यहाँ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो दोस्तों यह मेरा रियलमी का मोबाइल है, तो यहाँ पर मेरे में फर्स्ट में ही साउंड का ऑप्शन मिल जाता है, वॉल्यूम का ऑप्शन यानी दोस्तों मिल जाता है। आप यहाँ देख पा रहे हैं डिस्प्ले के नीचे साउंड का ऑप्शन मिल जाता है। और यदि आपके में यह ऑप्शन नहीं मिल रहा तो दोस्तों आपको यहाँ से सर्च में जाके आप यहाँ से साउंड सर्च कर सकते हैं, तो इस तरह से वह आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर साउंड के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। साउंड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ देख पा रहे हैं मीडिया वॉल्यूम दोस्तों, तो यह तेज़ है, इसे तेज़ ही रहने देना है। और हमें दोस्तों यहाँ रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम, तो हमें यहाँ से इसे दोस्तों फुल कर लेना है ये। और अलार्म वॉल्यूम भी दोस्तों इतना फुल करने के बाद दोस्तों इसे बढ़ाने के बाद हमारे में अब जिसका भी कॉल आई है यानी फ़ोन आएगी तो हमारी रिंगटोन सुनाई हमको देने लगेगी, यानी हमारे यह मोबाइल की रिंगटोन ठीक हो चुकी है। तो प्लीज़ दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।